हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी पॉइंट यूपी 40 में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एंटी कोल्ड टैबलेट के बारे में, यानी सर्दी जुकाम बुखार में यूज़ होने वाले टैबलेट के बारे में, जो कि एक ही टैबलेट से हमारा सर्दी जुकाम बुखार ठीक हो सकता है। तो चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं। टैबलेट यह गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को दूर करने आसान हो। फ्रेंड्स, आज जो हमारे पास टैबलेट है उसका नाम है चेस्टोन कोल्ड टैबलेट। दोस्तों, ये एक एंटी कोल्ड टैबलेट है जिसे हम सर्दी में, बुखार में, सर दर्द में दे सकते हैं। यानी सर्दी जुकाम बुखार अगर किसी को है हल्का फुल्का, तो ये टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, ये टैबलेट सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, जो कि बहुत ही फेमस कंपनी है। और इसके अगर कॉम्बिनेशन की बात करें तो इसमें सेटर्जिन डिहाइड्रोक्लोराइड और फिनेलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड एंड पैरासीटामॉल का साल्ट मिलता है। और ये टैबलेट चेस्टोन कोल्ड के नाम से मार्केट में मिलती है। और दोस्तों, इसके अंदर सेटर्जिन 5 मिलीग्राम और फिनेलेफ्रिन 10 मिलीग्राम एंड पैरासीटामॉल 325 मिलीग्राम पाया जाता है। दोस्तों, ये टैबलेट एक सुबह और एक शाम को दिया जाता है। दोस्तों, और अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो ये 46 रुपये 75 पैसे की मार्केट में आसानी से मिल जाती है किसी भी मेडिकल स्टोर पर। तो ये टैबलेट आप ले सकते हैं जिनको हल्का फुल्का सर्दी जुकाम या बुखार है, और खांसी में भी इसका यूज कर सकते हैं। कोई भी दवा लेने से पहले आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो दोस्तों, ये है एक एंटी कोल्ड टैबलेट जिसके बारे में मैंने जानकारी दी। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम लाते रहते हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।